बहुत सारी औरतें भी लाउड स्पीकर्स होती हैं, ठीक है। हाँ, सारी लड़कियां छू छू नहीं बहुत तेज छींकती हैं कुछ लड़की। पर मैंने देखा जब कोई लड़की औरत तेज भी छींकती है ना, उनकी छींक में ना एक भद्दापन नहीं होता जो मर्दों की छींक में होता है। मैंने कभी औरतों को करते हुए नहीं देखा। एक एलिगेंस होती है औरतों की छींक में। मेरी मम्मी घर पे ऐसे छींकती है, मतलब रॉकेट किसने छोड़ा घर में? किचन से मम्मी निकल के आई, मैं हूं बेटा। वाओ मम्मी, दैट्स म्यूजिक। एक बार बीट पे देना, बाजरे दा सिट्टा हिशा, बाजरे दा सिट्टा नहीं है। क्या बात है, तुम क्या भजन मंडली में आए यार?